أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قرأ القرآن فقد استدرج النبوة بين جنبيه غير أنه لا يوحى إليه أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم بزرگوں اور بھائیوں حضرات علماء کرام ہم سب ایک مدرسے میں اور اس کے پروگرام میں موجود ہیں ظاہر سی بات ہے کہ اس مختصر سی مجلس میں مدرسہ اور تعلیم طالبان علوم ان کی نسبت سے کچھ ضروری باتیں اپنے لیے آپ کے لیے عرض کی جائیں پھر مدارس کی علماء کی اور طلباء کی اہمیت کو سمجھا جائے ان کی قدر کی جائے اسی مناسبت سے انشاءاللہ 30-40 منٹ میں کچھ ضروری باتیں عرض کر رہا ہوں اللہ ہم سب کو عمل کی سعادت اور توفیق عطا فرمائے دین اسلام مکہ المکرمہ سے شروع ہوا آپ سب جانتے ہیں کہ اسلام جب شروع ہوا ہے تو وہ ایک اجنبی تھا کوئی اس کو پہچانتا نہیں تھا کوئی اسلام کو سہارا دینے والا نہیں تھا تنہے تنہا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی وادیوں میں ایک آواز لگاتے ہیں یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا اے لوگو لا الہ الا اللہ کہہ لو ایک معبود کو مان لو سارے جھوٹے خداؤں کو چھوڑ دو ایک آواز تھی کوئی سننا گوارا نہیں کرتا صرف گوارا ہی نہیں بلکہ آپ کے دشمن ہو گئے آپ کو لہو لہان کر دیا گیا آپ یہاں سے نکل کر تائیف تشریف لے گئے ہیں کہ شاید وہاں کوئی سننے والا مل جائے لیکن آپ کی زندگی کا سب سے سخت ترین لمحہ جو تھا وہ تائیف کا ہی ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ پوچھا تھا اے اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر سب سے سخت حالات کب آئے ہیں تو آپ نے تائیف کا ہی اشارہ فرمایا تھا کہ میری زندگی میں سب سے سخت مرحلہ تائیف کا ہے یہ ویڈیو بن رہی ہے کیا اس کو بند کرو بند کر دیجیے اتار دو اس موبائل میں سے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی وادی سے اسلام کا اعلان شروع کرتے ہیں اور اسلام ایک اجنبی تھا بے یار و مددگار تھا کوئی اس کا سہارا نہیں تھا پھر اللہ کے فضل سے یہ آواز چلی ہے اور بڑھتے بڑھتے دنیا کے گوشے گوشے میں پہنچ گئی ہے آج زمین کا کوئی خطہ ایسا نہیں ہے جہاں اسلام کو کوئی نہ پہچانتا ہو وہ الگ بات ہے کہ عمل نہ کر رہا ہو وہ اسلام میں داخل نہ ہو رہا ہو لیکن اسلام کا تعارف دنیا کے گوشے گوشے تک پہنچ چکا ہے یہ وہ دور ہے یہ وہ زمانہ ہے جس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک وقت آئے گا کہ یہ کلمہ ہر کچے اور پکے گھر میں داخل ہو جائے گا داخل ہو چکا ہے قبول کرنے کے لیے نہیں فرمایا تھا حضور نے کہ ہر کچا پکا مکان اس کو قبول کرے گا بلکہ آپ نے فرمایا تھا کلمے کا تعارف اسلام کی پہچان ہر کچے اور پکے مکان میں پہنچ جائے گی ٹی وی کے ذریعے موبائل کے ذریعے نیٹ کے ذریعے اسلام کا یہ پیغام اور تعارف ہر گھر میں پہنچ چکا ہے قبول کرنا نہ کرنا وہ بات کی چیز لیکن اس کے ساتھ ساتھ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیشی گوئی فرمائی ہے کہ جب اسلام دنیا کے چاروں کونوں میں پہنچ جائے گا ہر جگہ پہنچ جائے گا واپس سکڑے گا واپس سمٹے گا اور سکڑتے سکڑتے وہی پہنچے گا جہاں سے شروع ہوا تھا حدیث شریف کے الفاظ ہیں بدا الاسلام غریبا وسيعود غریبا كما بدا فطوبى للغرباء بدا الاسلام غریبا اسلام کی ابتدا ہوئی اسلام شروع ہوا اجنبی ہونے کی حالت میں اور اجنبی کا مطلب ہوتا ہے کوئی اس کو اہمیت نہیں دیتا کوئی اس کو پہچانتا نہیں کوئی اس کی مدد نہیں کرتا جیسے ہم لوگ کسی سفر میں چلے جائیں وہاں کی دنیا ہمیں نہ پہچانتی ہو
इंसानों में से एक इंसान हम हैं बस, कोई हमारी आवाज़ को अहमियत नहीं देगा, कोई हमें पहचानेगा नहीं, बवक्त ज़रूरत कोई हमारी मदद नहीं करेगा, ये मतलब होता है अजनबी का। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं, इस्लाम की इब्तिदा अजनबियत के साथ हुई है, वसयऊदु गरीबन, और फिर ये लौटेगा ऐसे ही अजनबी होकर, कोई उसको पहचानेगा नहीं, कोई इस्लाम की मदद नहीं करेगा, कोई इस्लाम को अपने गले से नहीं लगाएगा। दूसरी हदीस शरीफ में इस तरह है, इन्नद्दीन लयअरिजु इलल हिजाज कमा तअरिजु लहयतु इला जुहरिहा, दीन ऐसे ही सुकड़ कर वापस जाएगा मदीने की तरफ, हिजाज की तरफ, मक्के की तरफ, जैसे कि सांप बिच्छू गर्मी के ज़माने में अपने सुराखों से निकलते हैं और रेंगते रेंगते ज़मीन पर फैल जाते हैं, लेकिन जब सर्दी का मौसम आता है तो वापस अपने बिलों में घुस जाते हैं, गायब हो जाते हैं। इसी तरह इस्लाम मक्के से निकला और फैला, वापस हिजाज की तरफ सुकड़ जाएगा, यानी कोई इस्लाम को कबूल करने वाला नहीं होगा, कोई इस्लाम को अपने दिल से लगाने वाला नहीं होगा, कोई इस्लाम की हिमायत करने वाला नहीं होगा। मेरे भाइयों, अब वो दौर आहिस्ता आहिस्ता शुरू हो रहा है, हमें गैरों का शिकवा नहीं है, हमें शिकवा है अपनों का। जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं वो सिर्फ नाम के मुसलमान हैं, इस्लाम के लिए अपनी जान की, माल की, अपने वक्त की कुर्बानी देने वाले अब नहीं रहे। इस्तिस्ना हर जगह होते हैं, कुछ होंगे कुछ फ़ीसद, लेकिन 100% मुसलमान एक तरफ से अपने मजहब से मोहब्बत करने वाले हों, उसके लिए कट जाने वाले हों, उसके लिए वो हर तरह की कुर्बानी देने वाले हों, शायद अब ऐसा दौर नहीं रहा है। खुद ही अमल नहीं कर रहे हैं, नमाज को छोड़कर बैठे हुए हैं, रोज़े न रखने वालों की एक बड़ी तादाद है, शराब में, कबाब में, जिना में, बेहयाई में हमारी नौजवान नस्ल बढ़ती जा रही है। यह इब्तिदा है इस्लाम के सुकड़ने की। मेरी बात को आसानी से समझना, बहुत लंबी बात मैं नहीं करूँगा, मेरी आवाज़ साफ महसूस कर रहे होंगे कि मेरी आवाज़ ख़राब भी हो रही है, दूसरा सफ़र भी मुझे दरपेश है, आगे भी मुझे जाना है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशीन गोई फरमाई है कि इस्लाम वापस सुकड़ेगा और कहाँ पहुँच जाएगा, मक्का मदीना, जहाँ से शुरू हुआ था। और सुकड़ने का मतलब ये है कि इस्लाम की कदर करने वाले लोग नहीं रहेंगे, गैर तो गैर हैं, खुद मुसलमान इस्लाम की अजमत को नहीं पहचानेंगे। यही वो दौर है जिसके लिए नबी ने फरमाया, यूशिकु अय्याति अलन्नास ज़मानुन ला यबका मिनल इस्लाम इल्ला इस्मु, करीब है, बहुत दूर नहीं है कि लोगों पर ऐसा ज़माना आएगा कि इस्लाम का सिर्फ नाम बाकी रह जाएगा। यानी मुसलमान एक कौम की हैसियत से रहेंगे, सिख एक कौम है, ईसाई एक कौम है, यहूद और नसारा एक कौम है, ऐसे ही मुसलमान भी एक कौम होकर रह जाएंगे। इस्लाम क्या कहता है, इस्लाम का क्या मुतालबा है, उनकी उनको कोई परवाह नहीं हो। आज वही सूरत हाल है, एक तरफ से जो कुर्ता पजामे वाले हैं, जो बज़ाहिर दीनदार हैं, उनको भी अगर आप देखेंगे परखेंगे तो कामिल दीन और कामिल इस्लाम उनमें भी नहीं। झूठ आम हो चुका है, दगा आम हो चुका है, टटलू और अलेक्स आम हो चुका है, हरामकारी आम हो चुकी है, बस पैसा चाहिए, चाहे दीन बेच कर आता हो, ये फितना है। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया था, इन्ना लिकुल्ली उम्मतिन फितनतन व फितनतु उम्मती अलमाल, हर उम्मत के लिए एक चीज़ आजमाइश की रही है, कुछ न कुछ इम्तिहान रहा है। पैगंबर ने इरशाद फरमाया, मेरी इस उम्मत के लिए सबसे बड़ी आजमाइश और इम्तिहान की चीज़ माल होगा, पैसा होगा, यानी उम्मत में भूख और पैसे की हिर्स इस कदर बढ़ जाएगी कि उसके लिए अगर दीन को भी छोड़ना पड़े तो दीन को छोड़ेंगे, लेकिन पैसा आना चाहिए। आज वही बात है, चाहे जहेज के जरिए पैसा आ रहा हो, चाहे मीरास न देकर पैसा आ रहा हो, किसी का गला काट कर पैसा आ रहा हो, धोखा देकर बेच कर आ रहा हो, ओलेस के जरिए आ रहा हो, हर एक के दिल में ये तमन्ना है कि मैं मालदार बन जाऊँ, पैसा मेरे पास आ जाए, यही हुब्बे दुनिया है। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी इरशाद फरमाया, बहुत बहुत अफसोस होता है इन हदीसों को देखकर और सुनकर और फिर अपने सूरत हाल को देखकर बहुत मायूसी होती है। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो ज़माना दूर नहीं है कि ऐ मुसलमानों, तुम्हें मिटाने के लिए सारी दुनिया के इंसान मुत्तहिद हो जाएं, यानी मुसलमानों के अलावा जो दूसरी कौमें हैं, यहूद हों, नसारा हों, सिख हों, ईसाई हों, दूसरी सारी कौमें, सारे मजहब वाले
اے مسلمانوں تمہارے خلاف متحد ہو جائیں گے، تمہیں وہ اکھاڑ دینا چاہیں گے، مٹا دینا چاہیں گے۔ یوشکو ان تداعا، یوشک الامم ان تداعا علیکم کما تداعا الآکلۃ الی قصعتہا۔ یہ حدیث کا الفاظ ہے، قریب ہے کہ امتیں تمہارے خلاف ایک دوسرے کو جوڑنے کے لیے، متحد کرنے کے لیے ایک دوسرے کو ایسے ہی دعوت دیں گے جیسے کھانے کے دسترخوان پر ایک دوسرے کو دعوت دیتے ہیں، آؤ بھائی بیٹھ جاؤ، یہاں کھا لو، آ جاؤ بھائی یہاں بیٹھ جاؤ، آ جاؤ بھائی تو بھی بیٹھ جاؤ۔ ایسے ہی مسلمانوں کو مٹانے کے لیے دوسری قومیں آپس میں اتحاد کریں گے، ایک دوسرے کو جمع کریں گے۔ جب یہ بات حضور نے ارشاد فرمائی تو ایک صحابی نے سوال کیا، وہ من قلت نحن یومئذ یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اس وقت ہم کم ہو جائیں گے، اس وقت ہم تھوڑے رہ جائیں گے؟ نبی نے فرمایا نہیں، بل انتم کثیر، تمہاری بہت بڑی تعداد ہوگی۔ خود ہندوستان میں دیکھ لیجئے، جن کو مسلمان کہا جاتا ہے بہت بڑی تعداد ہے، کروڑوں میں ہے، تمہاری تعداد کم نہیں ہوگی، بہت بڑی ہوگی۔ ولکنکم غساء کغساء السیل، لیکن تمہاری حیثیت جھاگ کی طرح ہوگی، خس و خاشاک کی طرح ہوگی، پانی پر بہتے ہوئے کوڑے کی سی ہو جائے گی۔ جب سیلاب آتا ہے، ندی نالے بہتے ہیں تو اس کے ساتھ کوڑا بھی بہتا ہے، جھاگ بھی چلتا ہے، وہ دیکھنے میں بہت بڑا لگتا ہے لیکن معمولی چیز ہے، ایک چھوٹا سا بچہ تنکا لے کر جھاگ کو ہلا دے، وہ سارے جھاگ مٹ جاتے ہیں۔ اے مسلمانوں، دیکھنے میں تمہاری تعداد بہت ہوگی لیکن تمہارے اندر ہمت نام کی کوئی چیز نہیں، تمہارے اندر مال اسلام کے لیے قربانی دینے کا کوئی جذبہ نہیں، اپنے مذہب سے تمہیں محبت نہیں ہوگی، تم بالکل بے جان ہو جاؤ گے، چھوٹی چھوٹی سی غیر مسلم جماعتیں تمہیں مٹائیں گی اور تم مٹتے چلے جاؤ گے۔ یہ دور آیا ہے۔ پھر صحابی نے سوال کیا، اے اللہ کے نبی، ایسا کیوں ہوگا جب مسلمان بہت بڑی تعداد میں ہے، پھر وہ ایسا بے وزن کیوں ہو جائے گا، بے قیمت کیوں ہو جائے گا، ایسا بزدل کیوں ہو جائے گا؟ مسلمان تو وہ ہیں جو 313 بھی فتح پاتے ہیں، مسلمان تو وہ ہیں جو 313 اپنے سے تین گنی تعداد پر غالب آتے ہیں، اور آپ فرما رہے ہیں کہ بہت بڑی تعداد مسلمانوں کی ہوگی لیکن بے حیثیت، کوڑا کباڑوں کی طرح، جھاگ کی طرح، ایسا کیوں ہوگا؟ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے دو سبب ارشاد فرمائے ہیں۔ بدقسمتی ہے آج کے مسلمانوں کی، وہ دونوں سبب ہمارے اندر پائے جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایسا اس لیے ہوگا کہ لوگوں میں دو مرض، دو بیماریاں پیدا ہوں گی، نمبر ایک حب الدنیا، نمبر دو کراہیت الموت، نمبر ایک دنیا کی محبت پیدا ہو جائے گی۔ ہر ایک یہ چاہے گا کہ میری بلڈنگ اچھی بنے، ہر ایک یہ چاہے گا کہ میرا لباس اچھا ہو، ہر ایک یہ چاہے گا کہ میرے پاس گاڑیاں ہوں، ہر ایک یہ چاہے گا کہ مجھے بڑے بڑے عہدے ملیں، میری ایک پہچان قائم ہو، میری شادی بیاہ ہو تو عالی شان ہو، چرچے ہوں علاقوں میں، ہر ایک کو یہ حرص لگے حب الدنیا۔ دوسری چیز وہ کراہیت الموت، جب اپنے پاس نیکیاں نہیں ہیں، ذخیرہ نہیں ہے، توبہ استغفار نہیں ہے، تو کوئی مرنا نہیں چاہے گا، اس لیے کہ ہر ایک کو اپنا انجام نظر آ رہا ہے، مرتے ہی قبر میں گڑوں گا اور میرے اوپر عذاب مسلط ہوگا، کراہیت الموت۔ اگر آدمی نیک ہوتا ہے، صالح ہوتا ہے، تقوی والا ہوتا ہے، تو اس کو یہ خیر کی امید رہتی ہے کہ انشاءاللہ جب میں جاؤں گا تو میرا رب میرا استقبال فرمائے، میرا اللہ مجھے دیکھ کر خوش ہوگا۔ لیکن جو ایسے بددین ہوں گے، جو دنیا کو ترجیح دیں گے، دنیا سے محبت کریں گے، ان کو اس چیز کی توقع نہیں ہے کہ مرنے کے بعد ہمارا استقبال ہوگا، بلکہ ان کو اس چیز کا ڈر ہے کہ مرتے ہی عذاب میں مبتلا ہوں گے، اس لیے وہ مرنا بھی پسند نہیں کریں گے، وہ جہاد کے لیے تیار نہیں ہوں گے، وہ قربانی دینے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ یہ ہے وہ کراہیت الموت۔ میرے بھائیوں، برا مت ماننا، آج کا مسلمان 99% اسلام کو چھوڑ کر بیٹھا ہوا ہے، برا مت ماننا۔ نماز چھوڑنے والوں کی تعداد کوئی کم نہیں ہے، روزہ چھوڑنے والوں کی تعداد کم نہیں ہے، شرابیوں کی تعداد کم نہیں ہے، زانیوں کی تعداد کم نہیں ہے، یہی ہمارے بچے، یہی نوجوان نسل جن کے لیے بیٹھ کر آپ گپ کرتے رہتے ہیں، افسوس کا اظہار بھی کرتے رہتے ہیں، یہ ہمارے ہی ہیں۔ اگر ان کو نہیں سنبھالا گیا، ان کو دین پر قائم نہیں کیا گیا، تو پھر ان کی آنے والی اولادیں ارتداد سے نہیں بچ سکیں گی، ارتداد سے نہیں بچ سکیں گی۔ تو بات کی شروعات یہاں سے ہوئی ہے کہ اسلام غریب شروع ہوا تھا، اجنبیت کے حال میں شروع ہوا تھا، اور پھر پھیلے گا پوری دنیا میں، پھیل کر واپس سکڑے گا۔ اگر اس کو سکڑنے سے بچانے والی کوئی چیز ہے
तो वो यही मदारिस इस्लामी है, ये दीन के किले हैं। लेकिन जब आप इनके पेट भरेंगे तब अपने बच्चों को इनमें दाखिल कर दीजिए, अपनी जान और माल से इन इदारों की खिदमत कीजिए, उलमा पैदा होंगे, फुकहा पैदा होंगे, दीनदार पैदा होंगे, दीन के खादिम पैदा होंगे, तो इस्लाम अभी और फैलेगा। और अगर खुदा न खास्ता ये इदारे बंद हो गए, मदरसे बंद हो गए, तो इस्लाम सुकड़ेगा ही, वो फैलेगा थोड़ी। इस्लाम को जो हवा मिलती है, इस्लाम को जो उरूज मिलता है, इस्लाम को जो तरक्की मिलती है, इस्लाम को जो ताकत मिलती है, वह इन इदारों से मिलती है। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के चहीते पैगंबर हैं, इन के ताल्लुक से आप पर एहसान जताया गया है। वह अनज़लल्लाहु अलैकल किताब वल हिकमत وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما। आयत का तर्जमा करने का मौका नहीं, अल्लाह इरशाद फरमा रहे हैं कि अल्लाह ने आप पर कुरान उतारा है, अल्लाह ने आपको हिकमत सिखाई है, अल्लाह ने आपको वो बातें सिखाई हैं जो आप पहले से नहीं जानते थे, यानी आपको इल्म दिया है। ए पैगंबर, ये अल्लाह का आप पर बहुत बड़ा फजल है। इस आयत से इशारा मिला कि इंसानियत को सबसे बड़ा और सबसे अजीम तोहफा जो मिलने वाला होता है अल्लाह की तरफ से, वह इल्म नबूवत है। यह उलमा का मकाम है, यह हाफिज़ों का मकाम है, यह मदरसों में खिदमत करने वालों का मकाम है कि सबसे अजीम तोहफा इनके पास मौजूद है। इल्म, इल्म जिसको कहते हैं इल्म नबूवत, जिस घर में बैठकर ये पढ़ाएं, जिस चहार दीवारी में बैठकर ये खिदमत दीन करते हैं, अलिफ बा से लेकर बुखारी शरीफ तक पढ़ाते हैं, ये सब चीज़ अल्लाह का घर कहलाती है। चाहे वो मदरसे की शक्ल में हो, या मकतब की शक्ल में हो, या झोपड़ियों की शक्ल में हो, या आलीशान इमारात की शक्ल में हो, जहाँ पर काल अल्लाह और काल रसूल यानी कुरान और हदीस पढ़ाया जाता है, पढ़ा जाता है, उसको अल्लाह ने अपना घर कहा है। जिस मस्जिद अल्लाह का घर है, काबतुल्लाह अल्लाह का घर है, सब कहते हैं अल्लाह का घर खाने काबा को, उसमें कोई अल्लाह का बस्ता नहीं है, वहाँ अल्लाह की याद की जाती है, उस घर को देखकर अल्लाह याद आता है। बस ऐसे ही इन मदरसों को भी अल्लाह का घर कहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मारूफ रिवायत है, आपने इरशाद फरमाया, मजतमा कौमुन फी बैतिन, इसमें यही इशारा है, मजतमा कौमुन फी बैतिन मिन बुयूतिल्लाह, कि जब भी कुछ लोग इसी जगह इकट्ठे हों, काम क्या है, यतलून किताब अल्लाह, कि अल्लाह की किताब को पढ़ेंगे, वह तदारसून फी मा बैनहुम, और वह आपस में उसका दर्श लेंगे और देंगे, सीखना सिखाना करेंगे। उस जगह को अल्लाह क्या कह रहा है, अल्लाह के नबी क्या कह रहे हैं, फी बैतिन मिन बुयूतिल्लाह, अल्लाह के घरों में से किसी घर में। मालूम हुआ कि जिस जगह पढ़ना पढ़ाने का काम होता है वह अल्लाह के घरों में से एक घर है। ये मदरसा अल्लाह के घर, हम मस्जिद को अल्लाह का घर मानते हैं, खाने काबा को अल्लाह का घर मानते हैं, तो पढ़ने पढ़ाने की जो जगह है जिनको हम मदरसा कहते हैं, मकतब कहते हैं, ये भी अल्लाह का ही घर है। और इसमें जो काम करने वाले हैं, जो पढ़ने वाले हैं, जो उलमा हैं, असातिज़ा हैं, उनके ताल्लुक से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, चार बशारतें सुनाई, इल्ला नज़लत अलैहिमुस सकीना व गशियतहुम अर्रहमा व हफ्फतहुम अल्मलाइका व ज़करहुम अल्लाह फ़ीमन इंदहू। चार बशारतें हैं कि जो लोग कुरान पढ़ने और पढ़ाने में, तालीम और ताल्लुम में लगे रहते हैं, जैसे मकतब और मदरसे में उस्ताद अलग, तलबा अलग, एक जमात बनती है, इनके बारे में नबी इरशाद फरमा रहे हैं कि पहला फ़ायदा ये होता है कि इन पर सकीना नाजिल होता है। सकीना का क्या मतलब, हिया नूरुन यस्तकिरु फिल क़ल्ब यस्बुतु बिहि तवज्जुह इलल्लाह तआला। अल्लामा आलूसी अलैहिर्रहमा बड़े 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 मुफस्सिर हैं, उन्होंने कहा है कि सकीना का मतलब दिल में अल्लाह एक नूर पैदा करता है, जिस नूर और रोशनी की बरकत से बंदा अल्लाह की तरफ मुतवज्जे रहता है, उस नूर का नाम सकीना है, उस नूर का नाम सकीना है। तो जो कुरान पढ़े, कुरान पढ़ाए, अल्लाह उनके दिलों पर सकीना नाजिल करता है, यानी उनके दिल में ऐसा नूर पैदा करता है जिस नूर की बरकत से अल्लाह की तरफ तवज्जो कायम रहती है, उनको रुक रुक कर अल्लाह याद आता रहता है, उनको अपना अंजाम याद आता रहता है, इल्म उनको आमादा करता है अमल पर। वह गशियतहुमुर रहमा, दूसरा फ़ायदा ये है
کہ مدرسوں میں مکتبوں میں پڑھنے پڑھانے والوں کو اللہ کی رحمت گھیرتی ہے، اللہ کی رحمت گھیر لیتی ہے۔ رحمت کا کیا مطلب؟ بولتے تو ہم اردو میں بھی ہیں، میواتی میں بھی بولتے ہیں اللہ کی رحمت، لیکن رحمت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ چار مطلب بیان کیے ہیں حضرت تھانوی علیہ رحمت، چار مطلب۔ رحمت کا پہلا مطلب ہوتا ہے بے حساب مغفرت، کوئی حساب کتاب نہیں۔ جو قرآن پڑھے، جو قرآن پڑھائے، علم دین کی خدمت میں لگا رہے، اللہ کی رحمت اس کو گھیرتی ہے۔ رحمت کا پہلا مطلب ہے بغیر حساب کتاب کے مغفرت۔ اللہ ان قرآن پڑھنے والوں کی، پڑھانے والوں کی جانچ نہیں کرے گا، نامہ اعمال کو نہیں دیکھے گا، بغیر حساب کتاب کے مغفرت فرمائے گا۔ اس سے بڑا انعام کیا ہو سکتا ہے؟ اور حدیث قدسی سے اس کی تائید ہوتی ہے، انی لم ازع فیکم علمی وحلمی۔ حدیث کی شروعات یہاں سے، میدان محشر قائم ہوگا، سارے انسان وہیں اکٹھے ہو جائیں گے، ایک آواز لگے گی، این العلماء، کہاں ہیں عالم لوگ، کہاں ہیں حافظ لوگ، کہاں ہیں قرآن کے خادم؟ تو ایک چھوٹی سی جماعت کھڑی ہوگی، چونکہ زیادہ تو ان پڑھ ہوتے ہیں، علم دین سے ناواقف ہوتے ہیں، اتنا بڑا مجمع ہے، اس میں سے اگر چھٹائی کریں گے تو 10-20 ہی نکلیں گے عالم، تو باقی بیچارے ویسے ہی۔ ایسے حضرت آدم سے لے کر آخری انسان تک سب اکٹھے ہو چکے ہوں گے، تو ایک آواز لگے گی، کہاں ہیں علماء؟ بہت چھوٹی سی تعداد میں کچھ لوگ کھڑے ہوں گے، اللہ کی کرسی رکھی جائے گی، اللہ اس پر آئیں گے، پھر اللہ فرمائیں گے، ان علماء کی طرف چہرہ فرما کر، انی لم ازع فیکم علمی وحلمی لأعذبکم، میں نے تمہارے اندر علم، قرآن اور حدیث کی معلومات اس لیے نہیں ڈالی تھی کہ میں تم کو عذاب دوں۔ اذهبوا الى الجنہ، جاؤ جنت کی طرف، لا حساب علیکم، تم پر کوئی حساب کتاب نہیں، تمہیں میں نے عالم بنایا ہی اس لیے تھا کہ تمہاری مغفرت کرنی تھی۔ من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، من يريد الله به خيرا، جس سے اللہ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اللہ اسی کو دین کی سمجھ دیتا ہے۔ اس کو موٹا سا ترجمہ کر لو، جس سے اللہ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسی کو اللہ عالم بناتا ہے، اسی کو اللہ مفتی بناتا ہے، اسی کو اللہ محدث بناتا ہے، اسی کو اللہ حافظ اور قاری بناتا ہے، جس سے اللہ بھلائی کا ارادہ کرے۔ اور سب سے بڑی بھلائی یہ ہے کہ جہنم سے بچ کر جنت میں پہنچ جائے۔ اب خلاصہ ہی نکلے گا، جس کو اللہ جنت دینا چاہتا ہے اسی کو اللہ علم دین عطا کرتا ہے۔ امام بخاری علیہ الرحمہ کے بھی استاد عبداللہ ابن مبارک فرمایا کرتے تھے، نبوت اگرچہ ختم ہو گئی ہے، اب کوئی نیا نبی نہیں آئے گا، لیکن علم نبوت باقی ہے، اس روئے زمین پر اللہ کی طرف سے سب سے بڑا انعام نبوت کا ہوتا ہے، اس کے بعد دوسرا سب سے بڑا انعام علم نبوت کا ہوتا ہے۔ نبی تو نہیں ہے، نبی کے جانشین موجود ہیں، نبی کی جانشینی موجود ہے، نبی کی خلافت موجود ہے، نبی نہیں ہے لیکن ان کی جگہ لینے والے لوگ موجود ہیں، وہ ہیں جو علم دین حاصل کرتے ہیں، جو قرآن پڑھتے اور پڑھاتے ہیں۔ یہ رحمت کا مطلب ہے۔ مجھے اور تین مطلب بیان کروں گا تو اور وقت لگے گا، مجھے تو آپ کو کچھ اور توجہ دلانی ہے، ان مدارس کے طلبہ کی، ان اساتذہ کی، ان علماء کی قدر کیجیے۔ آج جہاں بہت سی برائیاں پھیل رہی ہیں، ایک برائی یہ بھی پھیل رہی ہے بلکہ پھیلائی جا رہی ہے، دشمن بڑی باریکی سے اس کو پھیلا رہا ہے کہ عوام کو علماء کے بارے میں بد ظن کر رہا ہے، اور آپ خود اس مرض کو پہچان نہیں رہے، دشمن کی چالاکی کو آپ نہیں پہچان رہے۔ بعض لوگ تو یہاں تک بھی کہہ دیتے ہیں، جو میرے نزدیک کوئی کفر سے کم نہیں، کیا کہتے ہیں، ارے پیندار لے گا یہ مول صاحب، یہی تو جانگی سب سے پہلے دو زخمی، اللہ یوں کہہ رہا ہے کہ بغیر حساب کتاب کو معاف کروں گا، اللہ یوں کہہ رہا ہے کہ میں نے علم اس لیے نہیں دیا تھا کہ تمہیں عذاب دوں، اور تم اتنے بڑے بن رہے ہو اللہ کی طرف سے یہ اعلان کر رہے ہو کہ سب سے پہلے پیندار تو یہی جان گا، میرے نزدیک کفر سے کم نہیں۔ بڑے بڑے علماء، حضرت شیخ الیاس رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات میں لکھا ہوا ہے، جو کسی عالم کی توہین کرے، لعن طعن کرے، اس کے اچھے خاتمہ ہونے کی امید نہیں، سوئے خاتمہ کا ڈر، اس لیے کہ اس نے علم نبوت کی توہین کی۔ اس لیے اگر آپ قدر نہیں کر پاتے، آپ ان کے معتقد نہیں ہوتے، مت ہو، لیکن کم از کم اپنی زبان ان کے خلاف نہ کھولو، یہ کچھ نہیں ہے،
लेकिन कुछ ना होकर भी ये बहुत कुछ हैं। ये नबी के जानशीन हैं, ये नबी के वारिस हैं, ये बड़े के जगह पर खड़े होने वाले हैं। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम को कौन पहुंच सकता है? ये नबी की जगह पर हैं, उनके मुसल्ले पर खड़े होने वाले हैं, उनकी वरासत इनके पास मौजूद है। इनकी तौहीन करना दरअसल कुरान और हदीस की तौहीन करना। जिस कुरान को हम मुकद्दस समझते हैं, अजीम समझते हैं, और शक नहीं है कि वो बहुत अजीम किताब है, उसके ताल्लुक से मैं एक मिसाल देता रहता हूँ कि एक सादा कागज़ आप उठा लीजिए जिस पर कुछ लिखा हुआ ना हो, वो एक कागज़ है, आपके निगाह में भी उसकी कोई ख़ास कीमत नहीं है, कोई ख़ास कदर नहीं है। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो उस पर आप सामान रखकर और नमकीन रखकर बिरयानी रखकर खा लेंगे, ये कीमत है उसकी। ज़रूरत पड़ेगी तो किसी बच्चे की नाक भी उस कागज़ से आप साफ़ कर सकते हैं, ज़रूरत पड़ेगी तो उस कागज़ से हाथ साफ करके आप फेंक देते हैं, ये कागज़ है। लेकिन अगर इसी कागज़ पर कुरान का एक हर्फ लिख दिया जाए, पूरी आयत नहीं कह रहा हूँ, सिर्फ एक हर्फ लिख दिया जाए और आपकी निगाह उस पर पड़े, तो आप कागज़ को उठाकर चूमते हैं, आंखों से लगाते हैं, भाई कुरान का हर्फ लिख रहा है, कुरान का छोटा सा कागज़ फट कर नीचे गिर जाए, उठा लेते हैं। अब मतलब ये है कि किसी कागज़ पर अगर कुरान का एक जुमला, आयत का आधा हिस्सा, आधे में से भी आधा हिस्सा, तुम्हारे समझाने के लिए कह रहा हूँ, किसी कागज़ पर अगर आयत का एक टुकड़ा लिख दिया जाए, तो उस कागज़ का एहतराम इतना बढ़ जाता है कि बगैर वजू के उस कागज़ को हाथ लगाना जायज़ नहीं है। वही कागज़ जिससे आप नाक साफ कर सकते थे, वही कागज़ जिससे आप हाथ साफ कर सकते थे, बेजान चीज़ है वो, समझदार और शऊर वाली चीज़ नहीं। उस पर अगर कुरान की आयत या आयत का टुकड़ा लिख दिया जाए तो वो कागज़ इतना मुकद्दस हो जाता है कि बगैर वजू के उस कागज़ को आप हाथ नहीं लगा सकते, जायज़ नहीं है। इंसान अशरफुल मखलूकात, नबी का वारिस, उसमें जब कुरान उतरेगा तो वो कितना मुकद्दस बनेगा, वो कितना अजीम हो जाएगा, वो अलग बात है कि इतनी अजीम नियामत अपने सीने में रखकर अगर वो बेअमल है, वो खुद ही दीन की परवाह नहीं करता है, उसका वबाल उस पर पड़ेगा। लेकिन आप पर तो फिर भी उसका एहतराम लाजिम है, इसलिए कि वो कुरान को उठाने वाला है, इसलिए कि कुरान उसके अंदर रखा हुआ है। वो नहीं करता अमल, वो खुद भुगतेगा, वो खुद सजा पाएगा, उसने नाकदरी की है अल्लाह की इस नियामत की। लेकिन आपके लिए ये गुंजाइश नहीं है कि आप उसकी तौहीन करें, आप उलमा के बारे में बदजबानी करें, जिसको कलमे के बगैर मरना हो वो बदजबानी करें, वो लान तान करें। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये हदीसें कह रही हैं, हमारे अकाबिर के मलफूजात कह रहे हैं। इसलिए इन मदारिस की अहमियत को पहचानो, इनके मकाम को पहचानो। मैंने बात यहाँ से शुरू की कि इस्लाम फैलेगा और फैलकर वापस सुकड़ेगा, लेकिन अगर ये मदारिस कायम रहे, आबाद रहे, तो इंशाअल्लाह इस्लाम मज़ीद फैलेगा, इस्लाम को मज़ीद कुव्वत मिलेगी, अफराद तैयार होंगे। लेकिन अगर मदारिस बंद हो गए या इनकी नाकदरी की गई, तो वो सुकड़ने का दौर शुरू हो जाएगा, वो सुकड़ेगा। नबी की खबर है, पूरी होकर रहेगी ये बात। और दूसरा खतरा ये है, इसको कहकर ख़त्म कर रहा हूँ, अल्लाह ने अपनी एक आदत बयान की है, अपना एक कानून बयान किया है, अल्लाह ने अपना एक मिजाज बयान किया कुरान में, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद। ये अल्लाह ने अपनी आदत बयान की, अगर तुम मेरी नियामतों की शुक्रगुजारी करोगे तो मैं नियामत बढ़ाऊँगा, और अगर नाशुक्री करोगे तो मैं छीन लूँगा, और मेरा अजाब बड़ा सख्त होता है। ये अल्लाह का कानून तो सुना होगा, बारह सुना होगा, लेकिन हमारी पहुँच यहाँ तक है, भाई अगर माल की नाकदरी करेंगे तो अल्लाह माल छीन लेगा, रोज़ी की नाकदरी करेंगे तो अल्लाह रोज़ी छीन लेगा, यही मतलब नहीं है इसका। इसका मतलब बहुत वसी है। मतलब क्या है? मस्जिद अल्लाह की नियामत है, मदरसे भी अल्लाह की नियामत है, मकतब भी अल्लाह की नियामत है, कुरान भी अल्लाह की नियामत है, इस्लाम भी अल्लाह की नियामत है, नमाज पढ़ने का मौका मिल रहा है, ये भी अल्लाह का एक एहसान है, अल्लाह ने तुम्हें सेहत दी है, ये भी अल्लाह का एहसान है। अगर तुमने मस्जिद की, मदरसे की, कुरान की, इस्लाम की, दीन पर अमल करने का मौका मिल रहा है, इसकी कदरदानी नहीं की, तो अल्लाह इस नियामत को छीन ले। यानी अगर मस्जिदों को आबाद नहीं किया, तो वह दिन दूर नहीं है कि तुम्हारी मस्जिदों पर ताले लगेंगे, और तुम चाहोगे कि नमाज पढ़े तो नमाज पढ़ने का मौका नहीं दिया जाए। तुमने अगर इन मदरसों की कदर नहीं की, तो वह दिन दूर नहीं है कि मदरसों पर ताले लग जाएंगे, तुम हज़ार कोशिश करोगे अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए, तुम्हें पढ़ाने का मौका नहीं दिया जाए।
सरकारी तौर पर कानूनी एतबार से ऐसी सख्ती आ जाएंगी कि तुम मजबूर होकर रह जाओगे, पढ़ना चाहोगे पढ़ नहीं सकोगे। क्यों? जब मौका था तो तुमने कदर नहीं की, जब मौका था नमाज पढ़ने का उस वक्त नमाज नहीं पढ़ी थी, जब मौका था मदरसों में बच्चे डालने का उस वक्त तुमने बच्चे नहीं डाले थे, जब मौका था कुरान सीखने का उस वक्त तुमने कुरान नहीं सीखी थी। नाकदरी की है। जब नाकदरी करता है तो अल्लाह खींच लेता है नियामत को, फिर पछताते रहना। और हो चुका है ऐसा, इस धरती पर ऐसा हो चुका है। बुखारा और समरकंद में जाओ, जहाँ बुखारी शरीफ लिखी गई थी, जहाँ कभी हिदायत लिखी गई थी, जहाँ मस्जिदों में बैठकर बड़े बड़े खुतबे खतीब दिया करते थे, लाखों का मजमा होता था, आज वहाँ एक भी मुसलमान अजान पढ़ने वाला नहीं। बुखारा समरकंद की तारीख पढ़ो, उठाओ देख, इमाम बुखारी अलैहिर्रहमत जहाँ पैदा हुए, जिनकी बुखारी शरीफ हम पढ़ रहे हैं, हिदायत पढ़े बगैर कोई मौलाना नहीं होता। जिस मस्जिद में बैठकर साहिब हिदायत ने हिदायत लिखी थी, आज उस मस्जिद में सुअर बनते हैं। सब लिखा हुआ तारीख में। क्यों? नाकदरियां हुई थी। वही दौर आज हिंदुस्तान में है। अगर खुदा ने खासा इन मदरसों की नाकदरी की, आपने इन मस्जिदों की कदर नहीं की है, नमाज के लिए अजान दी जाती है और नमाज के लिए आप लोग नहीं आए हैं, तो मुझे खतरा लगता है, अल्लाह की कसम, अल्लाह महफूज फरमाए, कि ऐसा दौर आने वाला है कि अजान पर पाबंदियां लगेंगी। आप चाहेंगे एक मस्जिद आबाद करते हैं, नहीं हो। ये कुरान क्या कह रही है? लेकिन शकर तुम लअज़ीदन्नकुम, अगर शुक्रगुजारी करोगे तो हम नियामतें बढ़ाएंगे, ना शुक्री करोगे नियामतें छीन लेंगे। सिर्फ जान और माल की नियामत नहीं, ये दीन के मौके मिलना ये भी तो नियामत है। आजादी का दौर है, जैसे चाहे हम नमाज पढ़ें, जैसे चाहे अजान दें, जैसे चाहे जलसे करें, जैसे चाहे मदरसे खोलें, ये अल्लाह की नियामत नहीं है तो और क्या है? ऐसी आजादी तो इस्लामी मुल्कों में भी नहीं है। सही कह रहा हूं, ऐसी आजादी के जो चाहे मदरसा खोल ले और जो चाहे जहां बैठकर कुरान पढ़ा दे, इस्लामी मुल्कों में भी नहीं। आप चले जाओ सऊदी अरब में, आप मदरसा खोलना चाहे तो नहीं खोलने दें, हुकूमत से मंजूरी लो, मंजूरी मिल गई तो ठीक, नहीं तो नहीं। सरकारी इदारे हैं, जैसे यहाँ हिंदुस्तान में सरकारी स्कूल होते हैं, ऐसे ही सरकारी मदरसे होते हैं, वो जब चाहे मदरसे बंद कर देते हैं। दुबई में आप खोलना चाहें, शारजा में आप खोलना चाहें, कुवैत में आप खोलना चाहें, जहाँ इस्लामी निज़ाम है, जहाँ इस्लामी हुकूमत है, वहाँ इस तरह मदरसा चलाने की आज़ादी नहीं है। इतनी आज़ादी तो हमारे हिंदुस्तान में है। हमारा मुल्क हिंदुस्तान तो बड़ा शानदार है, बड़ा खूबसूरत है। हाँ, कुछ दुश्मनों ने, कुछ बददीन, यूँ कह लीजिए बद तबीयत लोगों ने नफरतें फैलाई हैं, भाईचारे को ख़त्म किया है, लेकिन ये हमारी कमज़ोरी है। हमने मोहब्बतें तकसीम नहीं की, हमने वफादारी मुल्क को नहीं दिखाई है, हमने अपने बिरादरान वतन को नहीं बताया कि मुसलमान कैसा होता है, हमने उनको दुख पहुँचाए हैं, हमने उनके टटलू काटे हैं, हमने उनको धोखा दिया है, हमने उनकी तौहीन की है। एक पड़ोसी होने का क्या हक अदा किया जाता है वो हमने करके नहीं दिखाया। वरना ये कौम तो ऐसी है जो पत्थरों को पूछती है, ये कौम तो ऐसी है जो दरख्तों के सामने झुकती है, ये कौम तो ऐसी है जो हमारे मरे हुए के मकबरों के सामने झुकती है, कब्रों पर सजदा करती है। अल्लाह की कसम, अगर मुसलमान सही माने में मुसलमान बन जाए, अबू बकर सिद्दीक की सीरत इख्तियार करे, उमर फारूक की सीरत इख्तियार करे, तुम जिंदों के लिए सजदा करेंगे। जो पत्थर को पूछ सकते हैं तुम्हें नहीं पूछेंगे। हुआ क्या है कि हमारे अंदर कांटे पैदा हो गए, हमारे बोल अच्छे नहीं, हमारे अखलाक अच्छे नहीं, हमारे मामलात अच्छे नहीं, वो हमसे बदजन हो गए हैं। उन्होंने समझा कि ये कौम जमीन पर बोझ है, इनको हटाओ यहाँ से, दफा करो। जो नफा बख्श चीज होती है उसकी कोई नाकदरी नहीं करती। वह अम्मा यन्फाउन्नास फयम्कुथु फिल अर्द, कुरान को हमने समझा ही नहीं। कुरान क्या कह रहा है कि जो नफा बख्श चीज होती है वो जमीन पर जम जाती है, उसके पाँव मजबूत हो जाते हैं, उसको कोई फेंकता नहीं। और तजर्बाती एतबार से मैं मिसाल दूँ, हमारे घरों में जो सामान रहता है, कुर्सी है, बेड है, फला है, फला है, बहुत सा सामान है, जब तक वो हमारा काम आता रहता है, जब तक वो हमारी खिदमत करता रहता है, जब तक लगता है कि ये कुर्सी और बेड सही है, तो कौन फेंकता है उनको निकाल? सब अच्छी तरह रखते हैं। जब लगता है भाई यार इसमें तो घुन लग गया, ये लकड़ी भी गल गई, अब तो ये सीट भी फट गई, अरे फेंको इसका, बढ़ गया निकाल बाहर डाल, कूड़ादान में डाल दिया। अगर सर्दी का मौसम है तो आग लगा कर पूर बनाकर ताप लिए। बिल्कुल यही मिसाल है कि अगर मुसलमान अपने आप को साबित करे कि हम नफा बख्श कौम हैं, हम दूसरों को फ़ायदा पहुंचाने वाले हैं, हम अच्छे अखलाक वाले हैं, हम हमदर्दी वाले हैं, हम इंसानियत के काम आने वाले हैं, अगर ऐसा साबित कर दें मुसलमान अपने आप को, तो तुम्हें कोई फेंकने वाला नहीं, तुमसे कोई मोहब्बत करने वाला नहीं। जब हमने यूँ साबित किया कि हम ना कह रहे हैं,
हम तुम्हारे कुछ काम नहीं आ सकते, हम तुम्हारे मुल्क की कोई खिदमत नहीं कर सकते, हम निकम्मे हैं, तो हर कोई हमसे नफरत करे। अल्लामा इकबाल का वो जुमला याद रखना, मोहब्बत फातह आलम, मोहब्बत फातह आलम। अगर मोहब्बत दुनिया को फतह करो, हमारे बड़ों ने जो हुकूमत चलाई है और आलम को फतह किया है वो मोहब्बत से किया है। इसलिए अपने अखलाक अच्छा करो, अपने मामलात को दुरुस्त करो, अपने इस्लाम पर खुद मजबूती से अमल करो। जब इस्लाम कायम रहेगा तो तुम भी कायम रहोगे, जब इस्लाम मिटना शुरू होगा तो तुम भी मिटो। हमारा बका और हमारी हिफाजत, हमारा जिंदा रहना दीन से है। इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम। ऐ ईमान वालों, अगर तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा और अल्लाह तुम्हारे पांव जमा देगा। अल्लाह वादा कर रहा है, वमन असदकु मिनल्लाहि क़ीला, अल्लाह से ज्यादा सच कौन कह सकता है। तो अल्लाह यूं कहता है कि अगर तुम दीन की मदद करोगे अल्लाह तुम्हारे पांव मजबूत करेगा। और दीन की मदद ये है कि उस पर खुद मजबूती से अमल करें, उसको फैलाने की कोशिश करें। इस दीन को दूसरों तक पहुंचाना हमारा फरीजा है, हमारे जिम्मे वाजिब है। हम दूसरों तक को जब पहुंचाएं, जब खुद अमल करें, खुद ही अमल नहीं कर रहे, सच्चाई रुखसत हो गई, झूठ आम हो गया, बेहयाई आम हो गई, हया खत्म हो गई, अदब और लिहाज खत्म हो गया, हमदर्दियाँ खत्म हो गई। पैगंबर की वो बात, पैगंबर की वो हदीस बार बार मेरे दिमाग में आती है। नबी ने इरशाद फरमाया, एक दौर आएगा कि लोग ऐसे हो जाएंगे जैसे 100 ऊंट किसी जंगल में हो, किसी वादी में हो 100 ऊंट। ला तकादु तजीदु फीहा राहिलतन, एक आदमी गया ताकि सवारी के काबिल ऊंट तलाश करे 100 में से। अब वो हर एक को देख रहा, हर एक को देख रहा, लेकिन एक भी उनमें मर्जी के मुताबिक नहीं मिल रहा, जिसको मैं अपने लिए चुन लूं, जिस पर मैं सवारी कर लूं, जिस ऊंट पर मैं बोझ लाद दूं। 100 ऊंट है, देखने में ऊंट है, सेहतमंद भी है, सब कुछ है, लेकिन पसंद के मुताबिक नहीं मिल रहा है। नबी ने इरशाद फरमाया, दौर आएगा कि इंसानों से जमीन भरी रहेगी, लेकिन अगर सही मान में इंसान ढूंढो जिसमें इंसानियत हो, जिसमें इंसानों के लिए मोहब्बत हो, जिसमें तरजीह हो कि दूसरों के लिए काम आने का मिजाज हो, एक भी इंसान तुम्हें नहीं मिलेगा। आज वही बात, खुद गर्जी आम है, खुद गर्जी, मेरा काम होना चाहिए, दूसरा कुआ भाड़ में जाए जाए, मेरे ऊपर मुसीबत ना आए, दूसरा डूबे तो डूबे। इस्लाम ये नहीं सिखाता, इस्लाम ये सिखाता है कि दूसरे की जान बचाओ, दूसरे की खिदमत करो। अगर उसके लिए इबादत की कुर्बानी देनी पड़े तो इबादत की कुर्बानी दे दो, लेकिन दूसरे का नुकसान न करो। इतना अहम पैगाम है इस्लाम, वो मिसाल याद नहीं है। अगर आप रमजान मुबारक के आखिरी अशरे में एतिकाफ में हैं, रमजान मुबारक के आखिरी अशरे के एतिकाफ में हैं, जिसका बहुत बड़ा सवाब है, अगर आप एतिकाफ में बैठे हुए हैं और एक नाबीना सामने से आ रहा है, उसके सामने एक गढ़ा है, वो चलता हुआ आ रहा है, डर ये है कि इसको नजर नहीं आ रहा, ये इस गढ़े में गिरेगा, और दूसरी तरफ मसला ये है कि अगर मस्जिद से हम निकल गए तो एतकाफ टूटेगा। अब मसला क्या है, वो आ रहा है और हमें नजर आ रहा है, हम एतकाफ में, डर इस बात का है कि ये गिरेगा गढ़े में और नुकसान हो सकता है। अब हुक्म ये है कि अपने एतकाफ की परवाह किए बगैर उसकी जान बचाना तुम्हारे जिम्मे वाजिब है। अगर तुमने अपने एतकाफ का ख्याल किया, नहीं साहब मैं तो एतकाफ में हूँ, मेरा एतकाफ टूटेगा, और वो उसमें गिरकर मर गया, तो तुम कातिल माने जाओगे, ना हक खून तुम्हारे सर पर लिखा जाएगा। इस्लाम ही सिखाता है जान की हिफाजत, दूसरों की खिदमत, दूसरों की हमदर्दी, ये इस्लाम सिखाता है। जिस नबी के हम उम्मती कहला रहे हैं, उस नबी के अखलाक के हैं, उनकी कुछ ना कुछ सिफात हमारे अंदर आनी चाहिए। इन्हीं मुख्तसर गुजारिशात के साथ मैं आप सब से दरख्वास्त करता हूँ कि अपनी ज़िंदगी का जायज़ा लीजिए, मुहासबा कीजिए, और अपनी ज़िंदगी का वर्क पलटिए, अल्लाह की तरफ लौटिए। अल्लाह के यहाँ से ही हालात आते हैं, अल्लाह के यहाँ से ही हालात को दुरुस्ती मिलेगी। अगर अल्लाह को हम खुश करेंगे तो सारा जहाँ हमारा, अल्लाह को नाराज़ करेंगे तो अपने भी हमारे लिए। उसी बात याद रखना, अगर अल्लाह हमारा है, अल्लाह को हमने खुश कर लिया तो सारा जहाँ हमारा है, और अगर अल्लाह नाराज़ हो गया तो बीवी भी हमारी नहीं, हमारे बच्चे भी हमारे नहीं, हमारे माँ बाप भी हमारे नहीं, वो भी हमारे दुश्मन, वो भी हमारा नुकसान चाहेंगे, दूसरों को तो शिकवा क्या होगा। अल्लाह हम सबको दीन की सही समझ और अमल की तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।